तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मेरा बाइक को न्यू एग्जस्ट लगाया है डॉल्फिन, तो उसका साउंड टेस्ट कराएंगे। चलिए देखते हैं ब्लॉक सेटअप पे। तो ये है मेरा भाई का बाइक, थोड़ा मैला है क्योंकि 2-3 दिन से बारिश हो रहा है, सर्विसिंग भी नहीं कराया है। तो इसको सर्विसिंग कराएंगे, फिर जाके मेला जाएगा। तो देखते हैं रॉयल एनफील्ड। वो भाई, तो साउंड टेस्ट कराते हैं। तो चलिए साउंड टेस्ट कराते हैं। देखो न्यूट्रल हो गया, तो स्विच ऑन कर दिए। ओ भाई, मेरा बात आप लोगों को सुनाई कि दे रहे हैं कि नहीं जानता नहीं, लेकिन लाउड देखो। भाई इतना लाउड बाइक मैंने तो कभी भी नहीं देखा, इतना लाउड एग्जस्ट। ओ भाई, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।